उज्जाई प्राणायाम, साइकिक ब्रीथ, ओशियन ब्रीथ, विक्टोरियस ब्रीथ, इसके नाम इतने सारे हैं, साथ ही इसके फायदे भी इतने सारे हैं कि हो सकता है मैं आपको इस वीडियो के अंतर्गत में उनके विशेष फायदों के बारे में बता सकूं। लेकिन अगर जब आप इसका अभ्यास करने लगेंगे तो आपको ये सारे फायदे, हजारों फायदे आपको महसूस होने लगेंगे। हरिओम योगीस, आज हम लोग अभ्यास करने वाले हैं उज्जाई प्राणायाम का। इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग जानेंगे कि उज्जाई प्राणायाम क्या होता है, इस प्राणायाम का अर्थ समझेंगे, साथ ही जानेंगे कि इनके इतने सारे नाम हैं और नामों के पीछे छुपे हुए अर्थ को। फिर समझेंगे कि हम इसको किस विधि से सही तरीके से अभ्यास सीख सके। अगर आप नए हैं और प्राणायाम को सीख रहे हैं तब कैसे इसका अभ्यास करना है, साथ ही इंटरमीडिएट टू एडवांस लेवल में अगर है, आप पहले से प्रैक्टिशनर है और अगर इसका अभ्यास करते हैं तो कैसे इसके लेवल को आपको अपग्रेड करना चाहिए, कब इस प्राणायाम को करना चाहिए, कितने समय तक इस प्राणायाम को करना चाहिए। फिर हम लोग जानेंगे कि इस प्राणायाम के फायदे क्या होते हैं और साथ ही जानेंगे इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन यानी कि सावधानियां और किन किन लोगों को इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए। तो योगी, सबसे पहले हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं हम लोग उज्जाई प्राणायाम को। उज्जाई संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ होता है जीतना। अगर हम इस शब्द को विच्छेद करें तो इसमें जो उद होता है इसका अर्थ होता है बॉन्डेज या फिर बंधन। बंधन किसी भी प्रकार का हो सकता है, फिजिकली हो सकता है, इमोशनली मेंटली हो सकता है या फिर स्पिरिचुअली हो सकता है। अब हम लोग इस प्राणायाम के आगे जब बढ़ेंगे तो हम जानेंगे कि ये प्राणायाम के फायदे इसी प्राणायाम में ही, इसके नाम में ही छुपे हुए हैं। फिर उसके बाद होता है जीत। जीत अर्थात होता है जी जो अंतिम में वर्ड आता है, जी अर्थात होता है जीतना या फिर कॉन्कर। इन दोनों शब्दों को मिलकर के बना हुआ है बंधनों से जीतना, जो उज्जाई प्राणायाम का शाब्दिक अर्थ होता है। इसके अलावा इसको ओशियन ब्रीथ कहा जाता है क्योंकि जब आप उज्जाई प्राणायाम के दौरान सांस अंदर लेते हैं और सांस बाहर छोड़ते हैं तो आपको ओशियन की, समुद्र की जब लहरें चलती हैं और उस समय जो ध्वनि सुनाई देती है, उसी प्रकार से आपको ब्रीथ की ध्वनि इस प्राणायाम के दौरान सुनाई देती है। ओशियन ब्रीथ कुछ इस प्रकार आपको सुनाई देगी। हाँ, इस प्राणायाम के दौरान अब जब आप अभ्यास करेंगे तो आप ये ब्रीथ की साउंड अनुभव कर पाते हैं। इसके अलावा इसका नाम है साइकिक ब्रीथ। साइकिक ब्रीथ जब आप उज्जाई प्राणायाम का अच्छे से अभ्यास करते हैं तो अभ्यास करने के दौरान आप अपने मन की गहराइयों को समझने लगते हैं, आप अपने आप को समझने लगते हैं, आप अंतर ध्यान होना शुरू करते हैं, ध्यान के लेवल में आगे बढ़ना शुरू करते हैं। अगर आप साधना करते हैं तो इस ब्रीथ के साथ में उसका अभ्यास कीजिए। इस ब्रीथ के कारण आपको साधना में आगे बढ़ने में, अगर आपके मन में मन चंचल है और ध्यान बहुत भटकता है ध्यान के समय, तो इसमें आपको फायदा मिलेगा। साथ ही इसका नाम है विक्टोरियस ब्रीथ। विक्टोरियस ब्रीथ से सिद्ध होता है कि हम अपने आप से, अपने बंधनों से मुक्त होकर के उनसे जीतते हैं। जैसे आपको अगर बोला जाए कि आप जब उज्जाई प्राणायाम करते हैं तो आपको स्नोरिंग जैसी साउंड निकालनी होती है, स्नोरिंग हल्की सी सरसराहट वाली साउंड। आपने अगर बच्चे को सोते समय देखा होगा और उनके ब्रीथ को अनुभव किया होगा तो आपको उसकी ब्रीथ कुछ इस प्रकार से सुनाई देती है। जी हाँ, इस प्रकार से जब बच्चा ब्रीथ करता है तो पूरी सांस अंदर लेते समय उनका जो थ्रोट वाला रीजन होता है हल्का सा कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में होता है और वो सांस को अंदर लेते और सांस को बाहर छोड़ते समय साउंड प्रोड्यूस करता है। उसी प्रकार से हमको इस ब्रीथ के दौरान साउंड प्रोड्यूस करना है। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं इसके अभ्यास के लिए। अभ्यास हम लोग बिगिनर लेवल से इंटरमीडिएट टू एडवांस लेवल तक इसका अभ्यास आपको सिखाएंगे। तो अभ्यास के लिए अगर आप सुबह योगासन करते हैं, 15 मिनट 20 मिनट अभ्यास करते हैं या फिर कोई भी फिजिकल वर्कआउट या फिर वॉक ही करते हैं तो इस प्राणायाम के लिए ये प्रिपरेटरी फेज हो जाएगा। ये प्राणायाम आप और अच्छे तरीके से कर सकते हैं।
क्योंकि आसन या फिर कोई भी फिजिकल वर्कआउट जो होती है आपके ब्रीदिंग पैटर्न को रिदमिकली बनाता है, यानी आप अच्छे से इनहेल कर सकते हैं और वैसे ही अच्छे से एक्सेल कर सकते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे आसन चयन के लिए। आसन आप इस प्राणायाम को बैठ कर सकते हैं, खड़े होकर के कर सकते हैं या लेट कर भी कर सकते हैं। अगर आपको स्लिप डिस्क की समस्या है या फिर आपको बैठने में परेशानी होती है, आप सोफा का यूज कर सकते हैं। नीचे अगर बैठते हैं तो आप मैट का, दरी का, किसी का भी यूज कर सकते हैं। इस प्राणायाम का दौरान, इस प्राणायाम का अभ्यास आप सोते समय भी कर सकते हैं। अगर आपको अच्छे से नींद नहीं आती या नींद में डिस्टरबेंस रहती है या फिर खर्राटे आते हैं, तो इस प्राणायाम का अभ्यास आप सोते समय कीजिए, जिससे आपको इन परेशानियों से भी लाभ मिले। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। अगर आप इस प्राणायाम का अभ्यास बैठ करके करते हैं तो आप नीचे बैठने के लिए आसन, मैट किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आप सोफे में बैठना चाहें तो सोफे में भी बैठ सकते हैं। बैठने के लिए आप कोई भी सुखपूर्वक आसन, सुखासन, पद्मासन, सिद्ध योनि आसन, सिद्धासन, पद्मासन या फिर वज्रासन में बैठकर इसका अभ्यास कर सकते हैं। तो अभ्यास के लिए आसन का चयन हो गया। पीठ आप सीधी रखिएगा, हाथों में चिन्ह की मुद्रा या फिर आप ज्ञान की मुद्रा लगा करके रख सकते हैं। अब हाथों में मुद्रा लगाने के बाद आप अपनी आंखों को बंद कर लेंगे। बंद करने के बाद आप अपनी सारी सजगता अपनी सांसों के प्रति रखेंगे। सांस अंदर लेंगे, सांस बाहर छोड़ेंगे, सांस पूरी अंदर लेंगे, सांस बाहर छोड़ेंगे। इस प्राणायाम के दौरान हम लोग यौगिक ब्रीथ का अभ्यास करेंगे। इसमें यौगिक ब्रीथ में आप धीरे धीरे सांस भरते हुए पहले पेट को फुलाना, फिर चेस्ट में अपनी छाती में हवा भरना, फिर छाती से ऊपर अपने क्लेविकल तक आप सांस को अंदर भरना। जब आप सांस छोड़ेंगे तो आप धीरे धीरे पहले ऊपरी हिस्से से, क्लेविकल रीजन से, फिर चेस्ट से, फिर पेट से सांस को बाहर निकालना। इसी प्रकार से यौगिक ब्रीथ का आप अभ्यास करेंगे। अब जब आप ब्रीथ का अभ्यास करेंगे तो आप अपनी सजगता पहले अपने नॉस्ट्रिल पे लेके जाएंगे, यानी आप नाक से सांस अंदर लेंगे और नाक से सांस बाहर छोड़ेंगे। इनको देखने का अभ्यास करेंगे। अब आपको फील होगी हल्की हल्की गर्माहट जब आप सांस को अंदर लेंगे और बाहर छोड़ेंगे। आपको अनुभव हुआ? अब हम लोग आगे बढ़ेंगे इस अभ्यास में। आगे बढ़ते हम लोग धीरे से अंदर की ओर, जब आप नेसल पेजेस में आगे बढ़ेंगे, नॉस्ट्रिल से आगे की ओर बढ़ते जाएंगे तो आपको फील होगा सांस अंदर जाते हुए। अब आपने फील किया सांसों को अंदर जाते हुए, आप महसूस करते जाइए और मेरे साथ में धीरे धीरे ध्यान को आगे लेकर के जाइए। अब आप ध्यान को थोड़ा सा आगे लेकर के जाएंगे अपने थ्रोट वाले रीजन पे। थ्रोट आपके नेक वाले रीजन पे सिचुएटेड रहता है और इस रीजन को आपको अनुभव करना है। अब आप अपने नाक से ध्यान हटाकर, फेसेस से ध्यान हटाकर अपना पूरा ध्यान अपने थ्रोट पे लेकर आइए। अब आप सांस अंदर लीजिए, सांस बाहर छोड़िए। आपको सारा ध्यान अपने थ्रोट पे रखना है। आप अपने नॉस्ट्रिल पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देंगे, आपको सारा ध्यान अपने थ्रोट पे रखना है। सांस अंदर लीजिए, सांस बाहर छोड़िए। सांस अंदर लीजिए, सांस बाहर छोड़िए। अब अगर आपसे पॉसिबल है, अगर आप इसका अभ्यास कर सकते हैं तो इसी ब्रीथ को आप थोड़ा धीरे धीरे अंदर लीजिए और धीरे धीरे बाहर छोड़िए। अब धीरे धीरे अपनी ब्रीथ को और ज्यादा डीप कीजिए और गहरी कीजिए, लंबी कीजिए और गहरी कीजिए।
यौगिक ब्रीथ का अभ्यास कीजिए। सांस भरते भरते आप अंदर पेट, सांस अंदर लेते हुए पेट को फुलाते जाइए, चेस्ट को फुलाइए और पूरे क्लेविकल तक सांस अंदर लीजिए। सांस छोड़ते हुए धीरे से ऊपरी हिस्से से सांस बाहर, चेस्ट से सांस बाहर और अपने पेट से सांस बाहर कीजिए। कुछ लोगों को ऐसे भी परेशानी होती है कि वो जब सांस अंदर लेते हैं तो उनका पेट पचक जाता है और सांस छोड़ते हैं तो पेट फूल जाता है। इसके लिए मैंने एक प्राणायाम ऑलरेडी डाला हुआ है, जिसके अंतर्गत मैंने बताया है कि आपको इस प्राणायाम को, इस ब्रीदिंग टेक्निक को कैसे करेक्ट करना है। फिर भी मेरे साथ में आप अपने हाथ को, राइट वाले को पेट के ऊपर रख लीजिए और धीरे धीरे सांस अंदर लेना शुरू कीजिए और कोशिश कीजिए कि आप जब सांस अंदर ले तो पेट को थोड़ा फुला ले। अब सांस छोड़ते जाइए धीरे धीरे। अब अपने ऊपरी हिस्से से, चेस्ट से, पेट से सांस को बाहर छोड़िए। इसी प्रकार आप अपने श्वसन का अभ्यास कीजिए। अब हम लोग जब ब्रीदिंग का पूरा अभ्यास कर लेंगे, श्वसन का पूरा अभ्यास कर लेंगे, तब हम लोग जाएंगे थोड़ा आगे की ओर। आगे हमको क्या करना है, इसी सांस की आवाज को, ध्वनि को हमको महसूस करना है। साथ ही अपने गले वाले रीजन को, थ्रोट वाले रीजन को, ग्लॉटिस वाले रीजन को हल्का सा कॉन्ट्रैक्ट करना है, संकुचित करना है। अब क्या करेंगे, थोड़ा संकुचित करेंगे। सांस अंदर लीजिए, फील कीजिए। अपने नेक वाले रीजन को, थ्रोट वाले रीजन को थोड़ा संकुचित कीजिए। सांस अंदर, सांस बाहर, सांस अंदर, सांस बाहर। सांस अंदर, सांस बाहर। हो सकता है शुरुआत में ये ब्रीथ आपको फील ना हो, घबराइएगा बिल्कुल नहीं। कोशिश कीजिएगा, बस अभ्यास कीजिएगा। इस ब्रीदिंग पैटर्न को आपको 2 से 3 मिनट और कम से कम 5 मिनट तक अभ्यास करना है। अगर आप पहले दिन अभ्यास करते हैं तो आप कम से कम 2 से 3 मिनट इसका अभ्यास कीजिए और इस स्नोरिंग साउंड को, ओशियन ब्रीथ को फील करने की कोशिश कीजिए। अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब अच्छे से आप नेक वाले रीजन को, जब थ्रोट को आप कॉन्ट्रैक्ट करना सीख जाएंगे और थोड़ा थोड़ा ब्रीथ को महसूस करना सीख जाएंगे, आपको ब्रीथ थोड़ी सी हल्की सी स्नोरिंग आएगी, साथ ही समुद्र की लहरों के समान आवाज आएगी। अब हम लोग इस लेवल पे आगे बढ़ते हैं। अब हम सांस को अंदर भी लंबा लेंगे, सांस थोड़ा रोक कर रखेंगे और उसके अलावा अंतर कुंभक या फिर आप जलांधर बंद का भी अभ्यास कर सकते हैं। लेकिन इसका अभ्यास सिर्फ आप अगर इंटरमीडिएट लेवल में है या फिर एडवांस लेवल में है तब करें। इसका फायदा तब आपको ज्यादा मिलेगा। तो हम लोग बढ़ते हैं आगे। सांस अंदर खींचेंगे, यौगिक ब्रीथ के साथ अभ्यास। अब गले वाले रीजन को, अपने थ्रोट को संकुचित कीजिए। सांस अंदर, थोड़ी देर सांस अंदर रोकिए। आप चाहे तो जलांधर बंद का भी अभ्यास कर सकते हैं। पहले कम समय तक होल्ड कीजिए, फिर धीरे धीरे वैसे ही स्नोरिंग साउंड के साथ
नेक वाले रीजन को, थ्रोट रीजन को कॉन्ट्रैक्ट करके, संकुचित करके सांस छोड़िए। फिर से सांस अंदर भरिए, संकुचित कीजिए थ्रोट को। रोक के रखिए थोड़ी देर। गला वाला भाग संकुचित ही रखिए और धीरे धीरे सांस छोड़ना स्टार्ट कीजिए। अब बंद के साथ अभ्यास करेंगे। सांस अंदर, गर्दन को सीधा करेंगे लेकिन थ्रोट रीजन कॉन्ट्रैक्ट ही रहेगा। अब सांस छोड़ते जाइए। जब आप जलांधर बंद का अभ्यास करेंगे तो हाथों को घुटने के ऊपर रखिएगा और सांस भरते हुए कंधा ऊपर उठाइएगा। फिर से अभ्यास शुरुआत करेंगे। आप जितनी देर तक सांस अंदर रोक सकते हैं, सांस को अंदर रोक के रखिए। अब अपने सिर को सीधा कीजिए, सांस छोड़ते जाइए धीरे धीरे। एक अंतिम बार अभ्यास जलांधर बंद के साथ। अपने थ्रोट को कॉन्ट्रैक्ट कीजिए, संकुचित कीजिए। स्टार्ट। सिर को सीधा, सांस छोड़िए। नॉर्मल ब्रीथ कीजिए। सामान्य श्वसन अंदर, सांस बाहर, सांस अंदर, सांस बाहर। तो इस प्रकार से आपको उज्जाई प्राणायाम के अभ्यास में आगे बढ़ना है। तो एक बार हम लोग समराइज करते हैं कि हमको किस प्रकार से इस प्राणायाम का अभ्यास करना है। सबसे पहले जब आप प्राणायाम का अभ्यास करने जाएंगे तो अपने नॉस्ट्रिल पे सबसे पहले ध्यान लगाइएगा। आपने आसन का सिलेक्शन किया, आप जिस आसन में बैठना चाहते हैं उसका आसन का चयन कर लिया, पीठ सीधी रखी, सारा ध्यान आप अपनी सांसों पे लेके गए। आंखें बंद और बंद आंखों से आप अपने नॉस्ट्रिल का ध्यान किए, आप अपनी नासिका जो है उस पे ध्यान लेकर के जाएंगे। जब आप सांस अंदर लेके जाएंगे और सांस बाहर छोड़ेंगे, इन दोनों को आपको बंद आंखों से देखना है। बंद आंखों से देखने के बाद धीरे धीरे ध्यान जो है आपको अंदर की ओर लेके जानी है। अब जब आप सांस अंदर लेते जाएंगे और सांस बाहर छोड़ते जाएंगे, अब ध्यान पूरा अंदर की ओर लेना। जब आप नॉस्ट्रिल से आगे बढ़ जाएंगे ध्यान के लिए और थ्रोट पे ध्यान लगाना स्टार्ट करेंगे तो आप अनुभव करेंगे कि सांस को आप थ्रोट से अंदर ले रहे हैं
और थ्रोट से बाहर ले रहे हैं। ऐसा एक्चुअली में होता नहीं है, नाक से ही सांस अंदर जाएगी, लेकिन आपको नाक से ध्यान हटाकर अपने थ्रोट पे ध्यान लेके जाना है, जिससे आपको ये चीजें महसूस होंगी कि आप थ्रोट से सांस अंदर ले रहे हैं और थ्रोट से ही सांस को बाहर छोड़ रहे हैं। फिर आप जब सांसों की इस लय को पकड़ पाएंगे और इस लय को सीख जाएंगे, सांस अंदर लेना है आपको पूरा और सांस पूरी बाहर छोड़नी है। आप अभ्यास यौगिक ब्रीथ का करेंगे। यौगिक ब्रीथ जिसमें सांस अंदर लेते हुए आप पहले पेट फुलाएंगे, फिर चेस्ट को फुलाएंगे, फिर क्लेविकुलर रीजन को फुलाएंगे, फिर सांस छोड़ेंगे तो पहले ऊपरी हिस्से से, क्लेविकुलर से, चेस्ट से, फिर एब्डोमेन से सांस को बाहर छोड़ेंगे। यौगिक ब्रीथ सीखने के बाद आप अपने थ्रोट को हल्का सा कॉन्ट्रैक्ट करना, संकुचित करना सीखेंगे। हल्का सा जब आप संकुचित करेंगे तो आप जब सांस अंदर लेंगे थ्रोट से, यानी नोज से और थ्रोट से, तब आपको हल्की सी स्नोरिंग की, जैसे बच्चे की आवाज मैंने पहले आपको सुनवाया, और समुद्र की, उसी प्रकार आपको हल्की हल्की स्नोरिंग की साउंड महसूस करना है। साथ ही जब आप साउंड महसूस करने लग जाएंगे और इसके अभ्यास में आप आगे बढ़ने लग जाएंगे, तब आप इसका अभ्यास जलांधर बंद या फिर नॉर्मल पहले इंटरनल रोटेशन, इंटरनल होल्ड के साथ, यानी सांस को अंदर रोकने के साथ करेंगे, अंतर कुंभक के साथ, और सांस को फिर बाहर छोड़ेंगे। फिर थोड़ा एक्सपर्ट हो जाएंगे, जलांधर बंद के साथ इसका अभ्यास करेंगे। और जब आप प्राणायाम में और आगे बढ़ेंगे तो इसका अभ्यास आप मूलाधार बंद के साथ अभ्यास करेंगे। साथ ही इसका अभ्यास आप खेचड़ी मुद्रा के साथ करेंगे। खेचड़ी मुद्रा जिसमें आप अपनी जीभ को पलटकर तालू की तरफ करते हुए सांस अंदर लेते हैं, रोकते हैं और इस प्राणायाम को आगे बढ़ाते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि इस प्राणायाम को करते समय गलतियां क्या होती हैं। बहुत सारे लोगों को आपने प्राणायाम को कुछ अलग तरीके से अभ्यास करते देखा होगा, जिसमें उनकी साउंड जो है वो बहुत तेज आती है, जो आप सभी को सुनाई देगी। जबकि उज्जाई प्राणायाम एक ऐसा प्राणायाम होता है जिसकी स्नोरिंग साउंड या ओशियन ब्रीथ की साउंड आप तक रहती है और आपको सुनाई देती है, आपको महसूस होती है विद वाइब्रेशन के साथ में। लेकिन कुछ लोग इसको साउंड प्रोड्यूस करते हैं कुछ इस प्रकार से। इस प्रकार से अभ्यास करना ये गलत तरीका होता है प्राणायाम को अभ्यास करने का। आप जब उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास करते हैं तो आपके थ्रोट या ग्लोटिस से आपके ब्रीथ के कारण स्नोरिंग की साउंड प्रोड्यूस होती है। जबकि जब आप इस प्रकार से आवाज निकालकर प्राणायाम करते हैं तो वो एक्चुअल में लैरिंग्स के थ्रू, वॉइस बॉक्स के थ्रू प्रोड्यूस हुआ साउंड होता है। तो ये एक्चुअल में उज्जाई प्राणायाम नहीं होता है। उज्जाई प्राणायाम का सही तरीका, आप सही तरीके से इसको स्टार्ट कीजिए और इस प्राणायाम को सीखिए, जिनसे इनके हजारों फायदे आपको मिल सके। अब हम लोग प्राणायाम में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं उज्जाई प्राणायाम के फायदे। उज्जाई प्राणायाम को ट्रंक्युलाइजर ब्रीथ या फिर ट्रंक्युलाइजर प्राणायाम भी कहा जाता है, यानी ये हमारे मन को शांत करने वाला या शांतिदायक प्राणायाम होता है। जब हम प्राणायाम का अभ्यास करते हैं तो मन में चल रहे विचार या फिर आपका गुस्सा, चिड़चिड़ा, मन अशांत जो रहता है वो इससे शांत होता है। अगर आप ध्यान करते हैं या फिर साधना करते हैं तो ये आपके ध्यान के स्तर को बढ़ाने में मदद करता है। और इसके अलावा जब हम उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास करते हैं तो ब्रीदिंग का जो वाइब्रेशन है हमारे नेक वाले रीजन में मौजूद सभी संरचनाओं को वाइब्रेट कराने में मदद करती हैं। जब वहां की संरचनाएं वाइब्रेट होती हैं तो ये क्या क्या फायदे दिलाती हैं। सबसे पहला, अगर आपको खर्राटे की समस्या है, खर्राटे की समस्या या रात में सोते समय आपकी जो ब्रीद है, श्वसन की क्रिया है, वो अचानक से बंद हो जाती है, इसको कहते हैं एपनिया, या फिर आपको नॉर्मली दम घुटता है या फिर आपको सांस जो है वो छोटी छोटी आती है, तो आपको रात के समय सोने के पहले इसको लेट करके आपको उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास करना चाहिए। उज्जाई प्राणायाम के अभ्यास से आपको खर्राटे की जो समस्या है
उससे राहत मिलती है। आपको जो घुटन लगती है या एपनिया की जो समस्या है उसमें राहत मिलती है। अनिद्रा की जो समस्या है उससे राहत मिलती है। उसके अलावा आपके नेक वाले रीजन में होता है थायराइड ग्लैंड। थायराइड ग्लैंड के वाइब्रेशन के कारण थायराइड एक्टिवेट होता है और अपने थायराइड और अन्य जो हार्मोन जो सिक्रीट करता है उसको सिक्रीशन करने में उसको मदद मिलती है। साथ ही पैराथायराइड ग्लैंड जो होता है वो भी अच्छे से कार्य कर पाता है। इसके अलावा अगर आपकी आवाज बहुत खराब होती है, बार बार गला बैठ जाता है या फिर आपका जो साउंड है वो बहुत ज्यादा खरखराहट के साथ आता है, या अगर आपको बलगम की समस्या रहती है, कफ की समस्या ज्यादा होती है, खांसी ज्यादा आती है, साथ ही आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कोई अदर ऑब्स्ट्रक्शन है, कोई ऐसी रुकावट है या फिर अस्थमा की समस्या है या ब्रोंकाइटिस की समस्या है, टॉन्सिल की समस्या है, तो उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास कम से कम सुबह और शाम 5 से 10 मिनट आप इसका अभ्यास कीजिए। आपको इन समस्याओं से भी राहत मिलेगी। इसके अलावा उज्जाई प्राणायाम, अगर आपका हार्ट रेट बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है, पल्स बहुत ज्यादा बढ़ा आ रहा है या फिर रक्तचाप उच्च हो रहा है, तो आप इस प्राणायाम का अभ्यास करेंगे तो आपके जो हार्ट रेट है, पल्स है या फिर ब्लड प्रेशर है उनको सामान्य करने में ये बहुत मदद करता है। मन को शांत करने के अलावा ये आपके शरीर को शांत करता है, आपके अंतर ध्यान को, ध्यान के स्तर को भी बढ़ाने में मदद करता है। ये तो रही उनके फायदे। इनके अलावा इसके फायदे और भी हैं। अगर मैं आज वीडियो में आपको सारे फायदे बताऊं तो वीडियो और भी ज्यादा लंबा चला जाएगा, तो आज मैं फायदे यहीं तक रोक रही हूँ। इसके अलावा जब मैं इसके एडवांस प्रैक्टिस और होती है जो खेचरी मुद्रा के साथ किया जाता है, जब मैं उसका वीडियो लाऊंगी तो इसके एडवांस लेवल में जो फायदे होते हैं वो आपके साथ मैं साझा करूंगी। इस वीडियो में मेरी जानकारी यहीं तक की रही। आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल पे नए हैं और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं आपसे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। हरिओम।